ये है सुपारी के पौधे दोस्तों, और क्या ही खूबसूरत नज़ारा देखिए आप। ये है बगीचा, सुपारी का बगीचा दोस्तों। और यहाँ पे मैं देख रहा था तो देखो ये अमरूद यहाँ पे पड़ा है, आपको दिख रहा होगा। क्या नज़ारा दोस्तों, मेरे पीछे बैकग्राउंड में आप देखिए पूरे सुपारी का बगीचा, दूर दूर तक आपको जितना भी दिख रहा है पूरे सुपारी के ही पौधे, और बहुत लंबे लंबे पौधे भाई देखिए। वाह।